मॉर्निंग स्टूडेंट्स, दिस इज नेहा जीन फ्रॉम शिव ज्योति एजुकेशनल ग्रुप कोटा. चिल्ड्रन, आई होप यू ऑल आर डूइंग वेल. टुडे वी स्टार्ट विद द चैप्टर नंबर 12, दैट इज द अलजेब्रिक एक्सप्रेशन. बिफोर स्टार्टिंग विद दिस चैप्टर चिल्ड्रन, वी शुड फर्स्ट अंडरस्टैंड द बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ दिस चैप्टर. ओके चिल्ड्रन, इन द प्रीवियस चैप्टर, दैट इज द सिंपल इक्वेशंस, we have learned what is a simple equation, that is the sign of equality between the two algebraic expression. As for an example, I am writing here the expression 2x plus 4. okay, so when the sign of equality is introduced, it becomes the equation. So here it is 3x plus 5. So you can see here that 2x plus 4 is equal to 3x plus 5. Since it is a sign of equality between the two algebraic expression, so it is known as the simple equation. So it is known as the simple equation. Now children, what is an algebraic expression? Algebraic expression hota kya hai? So now children, just come to the point. I will just let you know what is an algebraic expression. An algebraic expression, it consists of variables and constants. Kya hota hai algebraic expression? It consists of variables and constants combined by the mathematical operation of addition and subtraction. So let's see an example over here. What is an algebraic expression? What I have told you, that it consists of variables and constants. It consists of variables and constants combined by the mathematical operation of addition or subtraction. Now just see here, what is given over here? Here it is, the x is a variable and 5 is a constant term. 5 is a कॉन्स्टेंट टर्म. तो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन क्या होता है? जब भी हम वेरिएबल्स और कॉन्स्टेंट्स को मैथमेटिकल ऑपरेशंस के थ्रू, दैट इज थ्रू एडिशन या सब्ट्रैक्शन के थ्रू जब हम कंबाइन करते हैं, तो वो क्या कहलाता है? इट इज नोन एज द एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. देयर इज नो साइन ऑफ इक्वालिटी इन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. इज इट क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, नाउ वी विल जस्ट गो टू अंडरस्टैंड द डिफरेंट टर्म्स दैट आर यूज इन द एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. So let's see what are the terms used over here. That is, what is the terms? What are terms? Terms kya hota hai? Then what are variables? Then what are constants? What are constants? And next is, what are coefficients? What are coefficients? So I will just let you know one by one, what is a term, what is a variable, what is a constant, and what are coefficients. First of all, we will just write one algebraic expression. Okay, suppose this is an algebraic expression, 3x plus 4 plus y. Okay, 3x plus 4 plus y. Now what are the terms over here? Ab isme terms kya hai? The different parts of an algebraic expression are known as the terms. Terms क्या होते हैं? जो algebraic expression के different parts होते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? Terms बोलते हैं. जैसे कि हमने यहाँ पे algebraic expression क्या लिखा है? That is 3x plus y plus 4. 3x plus y plus 4. ये क्या है? एक algebraic expression है. अब हमको इसमें क्या determine करना है? We have to just determine the terms. तो क्या ये डिफरेंट पार्ट्स क्या है इस एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के? दिस एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन इज डिवाइडेड इनटू थ्री पार्ट्स. और हम क्या बोल रहे हैं? जो डिफरेंट पार्ट्स हैं उसी को हम क्या बोलते हैं? टर्म्स बोलते हैं. सो व्हाट आर द टर्म्स इन दिस पर्टिकुलर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन? दैट इज 3x y एंड 4. व्हाट आर द टर्म्स इन दिस एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन? दैट इज 3x y एंड 4 आर द टर्म्स. ओके, ना व्हाट आर द वेरिएबल्स? वेरिएबल क्या होता है? वेरिएबल मतलब जो चीज़ वेरिएट होती है, जो चीज़ कंटिन्यूसली चेंज होती है, उसको हम क्या बोलते हैं? वेरिएबल. द
विच कीप्स ऑन चेंजिंग. वॉट इज अ वेरिएबल? डेट इज विच कीप्स ऑन चेंजिंग. तो यहाँ पे वेरिएबल क्या है हमारे पास? डेट इज एक्स और वाई. ये जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है इसमें हमारे पास क्या है वेरिएबल्स? डेट इज एक्स एंड वाई आर द वेरिएबल्स. डेट इज द वैल्यूज विच कीप्स ऑन चेंजिंग. उसको हम क्या बोलते हैं? वेरिएबल्स बोलते हैं. अब कॉन्स्टेंट्स क्या होता है? कॉन्स्टेंट्स वो होते हैं जिसकी वैल्यू फिक्स्ड होती है, डेट कान बी चेंज. अब जैसे कि आप बोल सकते हो यहाँ पे मैम, यहाँ पे तो 3 भी कॉन्स्टेंट है, बट नो, वी कांट टेक 3 एज कॉन्स्टेंट. कि जो भी x की वैल्यू होगी उसके अकॉर्डिंग इस टर्म की वैल्यू क्या हो जाएगी? इट विल कीप ऑन चेंजिंग. यदि x की वैल्यू हमने 1 रखी है तो क्या हो गया? 3 वन ज़ा 3. इफ़ आई जस्ट कैप द वैल्यू ऑफ x एज 2, तो 3 टू ज़ा 6. तो ये क्या हो रही है? वेरिएट हो रही है, चेंज हो रही है. तो हमारे पास यहाँ पे कॉन्स्टेंट टर्म क्या है? दैट इज ओनली 4. इट इज़ अ फिक्स्ड वैल्यू विच डज नॉट चेंज. तो यहाँ पे कॉन्स्टेंट क्या हो गया हमारे पास? दैट इज 4. ओके, नाउ व्हाट इज द कोफिशियंट? कोफिशियंट क्या होता है? व्हेन एवर अ कॉन्स्टेंट इज मल्टीप्लाइड बाय अ वेरिएबल, दैट कॉन्स्टेंट इज नोन एज अ कोफिशियंट. क्या मतलब हुआ? कि जब भी हम किसी कॉन्स्टेंट को वेरिएबल से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो जो कॉन्स्टेंट होता है उसी को हम क्या बोलते हैं? कोफिशियंट. एज फॉर एन एग्जाम्पल, यहाँ पे क्या दे रखा है? 3x है. ओके, यहाँ पे क्या है? 3x है. तो कोफिशियंट ऑफ x क्या हो जाएगा? कॉन्स्टेंट क्या हमारे पास इसके साथ? डेट इज 3. y है, y के आगे कोई भी नंबर नहीं है, मतलब क्या है? बाई डिफॉल्ट इट इज 1. तो कोफिशियंट ऑफ y क्या हो जाएगा? डेट इज 1. इज इट क्लियर? सो दिस इज वॉट अबाउट टर्म्स, वेरिएबल, कॉन्स्टेंट्स एंड द कोफिशियंट. देन द लास्ट वन इज द फैक्टर्स. अब फैक्टर्स क्या होते हैं? दैट इज समथिंग विच ऑन मल्टीप्लाइंग गिव्स समथिंग एज. दैट इज समथिंग विच ऑन मल्टीप्लाइंग गिव्स समथिंग एज. जैसे कि सपोज करो मुझे यहाँ पे क्या निकालने? फैक्टर्स निकालने. अब मेरे पास टर्म्स क्या है? 3x, 5 और 4. तो 3x इज द फर्स्ट टर्म. तो अब हम इसके फैक्टर्स क्या लिख सकते हैं 3x के? डेट इज 3 एंड x. डेट इज 3 एंड x. सिमिलरली जब हम यहाँ पे y की बात कर रहे हैं तो मैंने क्या बोला है? समथिंग विच ऑन मल्टीप्लाइंग गिव्स समथिंग एज. उसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं? फैक्टर्स बोलते हैं. तो यहाँ पे y है. ओके, तो y के फैक्टर्स क्या होंगे? ऑब्वियसली 1 और y. गॉट इट? फिर हमारे पास नेक्स्ट क्या है? 4 है. तो इसके फैक्टर्स क्या हो जाएंगे? दैट इज 4 एंड 1. सो दिस इज ऑल अबाउट टर्म्स, वेरिएबल्स, कॉन्स्टेंट्स, कोफिशियंट्स एंड फैक्टर्स. नाउ चिल्ड्रन, लेट्स मूव टू द अनदर टॉपिक, दैट इज द लाइक टर्म्स एंड द अनलाइक टर्म्स. ओके, नाउ विल जस्ट स्टडी अबाउट लाइक टर्म्स एंड द अनलाइक टर्म्स. लाइक एंड अनलाइक टर्म्स. ओके, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल विल जस्ट डिस्कस अबाउट द लाइक टर्म्स. विल डिस्कस अबाउट लाइक टर्म्स. ओके, नाउ इफ आई एम जस्ट राइटिंग ओवर हियर, दैट इज 3x एंड 2x. ओके, 3x एंड 2x. नाउ व्हाट आर लाइक टर्म्स? लाइक टर्म्स होती क्या है? सो लाइक टर्म्स आर द टर्म्स इन विच द वेरिएबल एंड द पावर्स आर द सेम. क्या होती है लाइक टर्म्स? जिसमें वेरिएबल और पावर्स क्या होते हैं? सेम होते हैं. उसी को हम क्या बोलते हैं? लाइक टर्म्स. नाउ यू कैन सी द एग्जाम्पल ओवर हियर. यू ऑल्सो इट इज एक्स एंड यू ऑल्सो इट इज एक्स एंड दे आर हैविंग द सेम पावर. That is here also it is 1 and here also it is 1. So this is a like term. Take the another example over here. हम क्या कर सकते हैं? यदि like terms के हमारे variable same है और powers भी same है, powers भी same है, but the orders are different, then also we can say that they are the like terms. So just see over here children. If I'm writing over here, suppose 3x square y. And my next term is, that is 5yx square. Now the question is it a like term or not? क्या ये like term है या नहीं है? Yes, these are the like terms. Why? अब आप देखोगे कि यहाँ पे भी x square y है
और यहाँ पे वाई एक्स स्क्वायर है। सिर्फ हमने यहाँ पे क्या क्या किया, देर इज अ चेंज ऑफ ऑर्डर बट द वेरिएबल्स एंड देयर रिस्पेक्टिव पावर्स आर द सेम, सो दीज आर दी लाइक टर्म्स। यू कैन सी ओवर हियर, हियर इट इज अ वेरिएबल एक्स, हियर ऑल्सो इट इज अ वेरिएबल एक्स, हियर द पावर्स टू एंड हियर द अगेन द पावर्स टू। सिमिलरली यू कैन सी हियर इन द फर्स्ट टर्म it is y and again the second term also it is y and both the cases the powers are 1, so again these are the like terms. Is it clear? So what are like terms? In which the variable and the respective powers are the same, however the order can get change. Okay, now we'll just study about the unlike terms. What are अनलाइक टर्म्स? अनलाइक टर्म्स क्या होती है? इट इज जस्ट द ऑपोजिट ऑफ द अनलाइक, इट इज जस्ट द ऑपोजिट ऑफ द लाइक टर्म्स। लाइक टर्म्स में हमने बोला था कि वेरिएबल्स और उसके पावर्स सेम होने चाहिए, बट इन द केस ऑफ द अनलाइक टर्म्स वेरिएबल्स आर ऑल्सो चेंज एंड द पावर्स आर ऑल्सो चेंज, तो ये क्या कहलाएगी? अनलाइक टर्म्स। एज फॉर एन एग्जाम्पल आई एम राइटिंग ओवर हियर 5x एंड 2y, ओके 5x एंड 2y, सो यू कैन सी दीज आर द अनलाइक टर्म्स। यहाँ पे क्या है, अलग अलग टर्म्स में वेरिएबल्स अलग अलग है। इन द फर्स्ट केस हियर इट इज x एंड इन द नेक्स्ट वन हियर इट इज y। टेक वन मोर एग्जांपल, इफ आई एम राइटिंग ओवर हियर 3x एंड 9x स्क्वायर, नाउ आर दे लाइक टर्म्स? नहीं, लाइक टर्म्स नहीं है बिकॉज द वेरिएबल्स आर द सेम। हियर यू कैन सी हियर इट इज x एंड हियर इट इज एक्स स्क्वायर। वेरिएबल तो सेम है बट पावर्स आर डिफरेंट, सो दीज आर दी अनलाइक टर्म्स। ओके चिल्ड्रन, आई होप यू अंडरस्टूड द लाइक टर्म्स एंड द अनलाइक टर्म्स। नाउ वी डिस्कस द अनदर टॉपिक, दैट इज व्हाट आर मोनोमियल्स, बाइनोमियल्स एंड ट्राइनोमियल्स। सो लेट्स सी, मोनोमियल्स, बाइनोमियल्स एंड ट्राइनोमियल्स। First is monomials. As the name suggests, monomials क्या होता है? One, single. तो जिस भी algebraic expression में सिर्फ एक term होती है, if in an algebraic expression, if there is only one term, it is known as a monomial. I'm writing over here, just see, 3x, okay? So there is only one term, so it is a monomial. Suppose कोई यहाँ पे कोई constant ही है, तो क्योंकि हमने क्या बोला कि एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन कंसिस्ट ऑफ अ वेरिएबल्स एंड कॉन्स्टेंट्स, तो यहाँ पे सपोज करो हमारे पास क्या है, 9 है, कॉन्स्टेंट है, बट ये भी अपने आप में क्या है, एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में जिसमें सिर्फ ओनली वन टर्म है, सो इट इज नोन एज द मोनोमियल। नाउ बाइनोमियल, बाइनोमियल्स, बाइनोमियल्स, बाई मतलब क्या होता है, दैट इज टू, ओके? सो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन इन विच there are two terms are known as the binomials. If I'm writing over here 5x plus 7, okay, so you can see that this algebraic expression 5x plus 7, it consists of two terms, that is 5x and 7, so it is binomial. Okay, now the next one is the trinomials. ट्राइनोमियल्स क्या होते हैं? इट इज एन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन इन विच देर आर थ्री टर्म्स। एज फॉर एन एग्जाम्पल आई एम राइटिंग ओवर हियर 5x स्क्वायर प्लस 2y प्लस 7, सो यू कैन सी दैट इन दिस एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन देर आर थ्री टर्म्स, दैट इज 5x स्क्वायर, 2y एंड 7। सो मोनोमियल इन विच देर इज ओनली वन टर्म, बाइनोमियल इन विच देर आर टू टर्म्स एंड द ट्राइनोमियल in which there are three terms. Is it clear, students? Now next move to the another topic, that is the addition and subtraction of the like and the unlike terms. Okay, that is the addition and subtraction, addition and subtraction of algebraic expression. Addition and subtraction of algebraic expression.
अब जब तुमको दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दे रखे, तो हम उसको ऐड कैसे करेंगे और सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे? जस्ट टेक एन एग्जाम्पल ओवर हियर, इफ आई एम राइटिंग ओवर हियर, दैट इज एक्स प्लस सेवन, ओके, दिस इज द फर्स्ट एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, एंड द नेक्स्ट वन इज दैट इज टू एक्स माइनस टू, ओके. सो यू हैव बीन गिवन टू एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन एंड यू हैव टू डू द मैथमेटिकल ऑपरेशन ऑफ एडिशन, ओके. सो हाउ टू एड इट, सो जस्ट सी ओवर हियर, एक्स प्लस सेवन, एज वी हैव टू डू द एडिशन, सो विल जस्ट अप्लाई द साइन ऑफ प्लस प्लस 2x माइनस 2, ओके. नाउ यू हैव टू ऐड इट. सो व्हाट शुड बी योर फर्स्ट स्टेप? जब भी आपको दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस को ऐड करना है, तो आप क्या करोगे? लाइक टर्म्स को पहले कलेक्ट कर लोगे एंड अनलाइक टर्म्स को अलग कर लोगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल जस्ट कलेक्ट द लाइक टर्म्स. सो व्हाट आर द लाइक टर्म्स? दिस इज द फर्स्ट विद अ वेरिएबल एक्स. और कौन सी टर्म इस एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में एक्स वाली? सो दिस इज 2x, ओके. सो विल जस्ट राइट एक्स प्लस 2x, साइन विल रिमेन द सेम, ओके. 2x के फ्रंट में क्या साइन है? प्लस, सो इट विल रिमेन एज इट इज. अब क्या रिमेनिंग टर्म्स आपके पास क्या बची? 7 एंड माइनस 2, बोथ आर कॉन्स्टेंट्स, उसको भी साथ में रख लो, प्लस 7 माइनस 2. सो व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप व्हेन यू आर जस्ट डूइंग द एडिशन ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन? दैट इज फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू जस्ट कलेक्ट द लाइक टर्म्स एंड देन यू विल डू द प्लस और माइनस, ओके. सो एक्स प्लस 2x इज 3x एंड 7 माइनस 2 इज 5. सो दिस इज द वे यू कैन एड द टू एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. नाउ नेक्स्ट इज द दैट इज हाउ टू डू द सब्ट्रैक्शन, ओके. दैट इज द सब्ट्रैक्शन ऑफ टू एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. नाउ व्हाट टू डू? वी विल कीप आर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन सेम, हम यही एक्सप्रेशन रहने देंगे और इसमें अब हम क्या करेंगे? वी विल डू सब्ट्रैक्शन. सो लेट्स सी, एक्स प्लस सेवन, ओके, ठीक है. आपको क्या माइनस करना है? यू हैव टू सब्ट्रैक्ट 2x माइनस 2 फ्रॉम x प्लस 7. सो दिस इज द फर्स्ट एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. इसमें से आप किसको माइनस कर रहे हो? 2x माइनस 2. चिल्ड्रन, यू हैव टू पे अटेंशन, जब भी आप माइनस कर रहे हो, क्योंकि ये एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है, तो आपको क्या करना पड़ेगा? पूरे एक्सप्रेशन को यू हैव टू पुट इट इन द ब्रैकेट, ओके, बिकॉज यू आर सब्ट्रैक्टिंग ईच एंड एवरी टर्म ऑफ दैट पर्टिकुलर एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. इज इट क्लियर? तो हम क्या करेंगे, एक्स प्लस सेवन में से हम 2x माइनस 2 को क्या कर रहे हैं? माइनस कर रहे हैं, क्योंकि हमें पूरे ही एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन को माइनस करना है. दैट्स वाई आई हैव पुट इट इन द ब्रैकेट एंड जस्ट प्लेस द माइनस साइन इन फ्रंट ऑफ दिस पर्टिकुलर एक्सप्रेशन. नाउ जस्ट सी ओवर हियर, एक्स प्लस सेवन. चिल्ड्रन, आई होप दैट यू आर क्लियर विद द प्रॉपर्टी ऑफ इंटीजर्स दैट वी हैव ऑलरेडी स्टडीड इन द चैप्टर 1. वही प्रॉपर्टी हम यहाँ पे यूज करेंगे, दैट इज वी हैव जस्ट यूज द प्रॉपर्टी ऑफ प्लस एंड माइनस. तो जब भी ब्रैकेट के बाहर यदि माइनस साइन होता है, तो द टर्म्स इन साइड द ब्रैकेट, वॉट एवर द टर्म्स आर देयर इन साइड द ब्रैकेट, द साइन गेट्स चेंज, ओके. अब यहाँ पे क्या है, माइनस साइन जो है ब्रैकेट के बाहर है, तो इसके अंदर जितनी भी टर्म्स हैं उनकी साइन क्या हो जाएगी? चेंज हो जाएगी. यह यू कैन सी इट इज 2x, ओके, सो इट विल बिकम माइनस 2x. यह यू कैन सी इट इज माइनस 2, सो इट विल बिकम प्लस 2. एंड ऑलरेडी यू नो माइनस इंटू प्लस इज माइनस एंड माइनस इंटू माइनस इज प्लस, ओके. नाउ जस्ट सी अगेन, यू विल जस्ट कलेक्ट द लाइक टर्म्स. तो x वाली कौन कौन सी टर्म्स है? दैट इज x और माइनस 2x. नाउ द कॉन्स्टेंट टर्म्स आर रिमेनिंग ओवर हियर, दैट इज प्लस 7 प्लस 2. सो x माइनस 2x इज, इट विल बिकम माइनस एक्स, बिकॉज 2 इज द ग्रेटर नंबर एंड साइन बिफोर 2 इज माइनस, सो इट विल बिकम माइनस एक्स. एंड 7 प्लस 2 इज 9, सो योर आंसर इज माइनस एक्स प्लस 9. सो दिस इज द वे चिल्ड्रन दैट यू कैन जस्ट डू द ऑपरेशन ऑफ एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन बिटवीन द एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. नाउ द लास्ट टॉपिक इज टू फाइंड द वैल्यू ऑफ एन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. What is the last topic? That is to find the value of an algebraic expression. So let's see how to find the value of an algebraic expression. Now just see over here. Find the value of an
एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. फाइंड द वैल्यू ऑफ एन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन. नाउ जस्ट सी चिल्ड्रन ओवर हियर, सपोज द एक्सप्रेशन इज गिवन एज 3x + 5. क्या एक्सप्रेशन आपको दे रखा है? 3x + 5. और आपको वैल्यू इसकी फाइंड करनी है. तो वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे? जब हमको इस पर्टिकुलर वेरिएबल x की वैल्यू दी हुई है. सपोज द वैल्यू ऑफ x इज गिवन एज 2. आपको क्या दे रखा है कि यहाँ पे x की वैल्यू क्या दे रखी है? 2 दे रखी है. सो वी जस्ट सब्स्टिट्यूट द वैल्यू ऑफ x इज 2. सो 3 × 2 + 5. सो 3 × 2 = 6 प्लस 5. सो 6 + 5 = 11. सो वेन एवर यू हैव been asked to just find out the value of the given algebraic expression, so what is the value of the variable has been given to you, you have to just substitute that value and then find out the value of the algebraic expression. Now children, we will just start with the exercise. That is the exercise 12.1. okay, so please take out your books children, pay attention, just open exercise 12.1. That is page number 234. Okay, now start doing the exercise. Exercise 12.1, it's page number 234. So just see the first question over here children. Question number 1, just go through it. Get the algebraic expressions in the following cases using variables, constants and arithmetic operations. Okay, so just see question number 1, first part. Question number 1, first part. Okay, what is given? Subtraction of z from y. What you have to do? That is the subtraction of z from y. So what you have to subtract? That is you will subtract z from y. Okay, आप क्या करोगे? y में से z को सब्ट्रैक्ट करोगे. सो यू हैव टू जस्ट फॉर्म अ स्टेटमेंट ओवर हियर, दैट इज y माइनस z, दैट इज y माइनस z. नाउ जस्ट सी द फिफ्थ पार्ट ओवर हियर, जस्ट गो थ्रू द स्टेटमेंट. नंबर्स x एंड y बोथ स्क्वायर्ड एंड एडेड. नंबर्स x एंड y both squared and added. So you have to form a expression. क्या बोला गया? X and y both squared and added. So the expression formed is x square plus y square. Now just see the last one, that is the eighth part. Just go through it. Sum of numbers A and B subtracted from their product. What you have to do? That is the sum of numbers A and B subtracted from their product. So what is the product of A and B? That is AB. And what we are subtracting? That is the sum of A and B. So your expressions comes out to be AB minus a plus b. Okay, got it children? Now just see children, question number 2, first part. Okay, just go through the question well. Question number 2, so first part, just see, identify the terms and the factors in the following expression. That is, you have to identify the terms and the factors in the following expressions. So just see over here, show the terms and factors by three diagrams. You have to show the terms and the factors by the three diagrams. Just please see the B part over here. First B part, 1 + x + x² 1 + x + x². So what you have to show? You have to show the terms and their factors in the
tree form. Okay, so just see over here, we'll draw the tree diagram for it. So algebraic expression is given to you. That is the algebraic expression 1 plus x plus x square. Now you have to just write down the terms. So what are the terms given over here? That is one x and x square. These are the terms of the given algebraic expression. Now you have to write down the factors. Okay, now you have to just write down the factors. So what is the factor of 1? It is only 1. What is the factor for x? That is 1 and x. 1 and x. And what is the factor of x square? That is x and x. Got it, children? So this is a tree diagram to determine the terms and the factors of the algebraic expression. Now just see over here. Just see the first one, C part, okay? That is y minus y cube. First, C part, that is y minus y cube. This is the given algebraic expression to you, and you have to write the terms and the factors in the form of tree diagrams. So first of all, we just write down the algebraic expression. Algebraic expression, it is y minus y cube. Now we'll write down the terms. So what are the terms? That is y and minus y cube. Now you have to write down the factors. So what will be the factors of the given terms? Factors of y is 1 and y, and the factors of minus y cube is minus 1, y and y. Is it clear? So these are the factors of this algebraic expression. Now just move to the another question over here, children. Just see question number 3. Just go through question number 3. Identify the numerical coefficients of terms other than constants in the following expression. What you have to do, you have to just identify the numerical coefficients other than the constants. So let's see, it's question number 3. It's question number 3. Just see the second part, okay? The algebraic expression given is 1 plus t square plus t cube, okay? This is the algebraic expression given to you, and you have to write the numerical coefficients of the terms in the following expressions, okay? So 1 is the constant, so what will be the coefficients? T ke saath kya coefficient hoga? 1. Then again t square ke saath bhi 1 and t cube ke saath bhi 1. So the numerical coefficients of this algebraic expressions are 1, 1 and 1. Okay, just see another example over here. Just see the fifth part. So the expression given is minus p square q square plus 7pq, okay? And we have to write the numerical coefficients. So p square q square ke saath kya hai? Minus hai. So it is minus 1. And pq ka kya coefficient aayega yahan pe? That is 7. So minus 1 and 7 are the numerical coefficients of the given expression. Now just see, children, that is the question number 5. Classify into monomials, binomials and trinomials. So children, you have to just do the classification of monomials,
binomials and trinomials. So just see children, question number 5. Question number 5, just see the first part, that is 4y minus 7z, third part, that is x plus y minus xy, and just consider the fourth part, okay? That is 100, okay? Now we have to classify these expressions into monomials, binomials and trinomials. In the first algebraic expression, children, you can see that there are two terms, 4y and minus 7z. So when there are two terms, it is known as binomial. It is binomial. Now just see the next one. That is x plus y minus xy. So in this algebraic expression, there are three terms. So it is trinomial. In the last one, children, you can see there is only one term, that is a constant 100. So it is a monomial. So it is a monomial. Got it, children? Okay. Now just move to the next question over here. Okay, children, now we'll do the next question, that is the last question of this exercise, that is the question number 7. So children, please go through the question. It's a question number 7, okay? Now just see what is asked. Identify like terms in the following, okay? What has been asked, that you have to identify the like terms. So like terms kya hota hai? Wo variables that are having the same variables and same powers, jiski variables bhi same hoti hai aur powers bhi same hoti hai. So number of terms has been given to you and you have to identify the like terms. So first of all, we'll do the question number 7, A part, okay? It's question number 7, A part. First of all, we'll write the terms minus xy square minus 4yx square, then 8x square to 2xy square, then 7y, then minus 11x square, then minus 100x minus 11yx, then 20x square y, then minus 6x square, then y, 2xy and 3x. So let's count how many terms are there. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So 13 terms are given to you and you have to just do the grouping of the like terms. Is it clear? So first of all, we will just start the grouping of the like terms. So you can see it is, we'll just write the answer over here. Minus xy square. Now where it is minus xy square, you can just see over here. It is 2xy square. Any other term is lying over here? No. So first group is, that is minus xy square and 2xy square. Now just see the next one. That is the 4yx square minus 4yx square. Ab yx square wali hamare paas kaun kaun si terms hai, just see over here. This one, this one. So only two terms are there. So we'll just write it down over here. That is minus 4yx square and minus and 20x square y. 20x square y. Order of the variable has been changed, but the powers are still remaining the same.
नाउ जस्ट सी द नेक्स्ट वन, डेट इज द 8x स्क्वायर. एक्स स्क्वायर वाले हमारे पास और कौन सी टर्म्स हैं? -11x स्क्वायर. एनी अदर टर्म इज देयर? यस इट इज देयर, डेट इज -6x स्क्वायर. सो दीज आर द टर्म्स विद द वेरिएबल एक्स स्क्वायर. सो जस्ट राइट इट डाउन ओवर हियर. डेट इज 8x स्क्वायर. नेक्स्ट इज -11x स्क्वायर. एंड द थर्ड वन इज -6x स्क्वायर. चिल्ड्रन प्लीज बी कॉन्शियस अबाउट द साइन यू आर प्लेसिंग. ओके नाउ जस्ट सी द नेक्स्ट वन ओवर हियर. नाउ दिस हैज बीन कंप्लीटेड. नाउ विल जस्ट कंसिडर द टर्म्स विद द वेरिएबल y. सो दिस इज y. एनी अदर टर्म इज देयर विद y? दिस वन. ओके सो देयर आर ओनली टू टर्म्स, दैट इज 7y एंड y. 7y एंड y. नाउ जस्ट सी द नेक्स्ट वन ओवर हियर. नाउ दैट इज द टर्म विद द वेरिएबल ओनली x. सो x -100x. एनी अदर टर्म इज देयर? यस इट इज 3x. सो -100x एंड 3x. नाउ जस्ट सी द अनदर वन ओवर हियर. विच आर द लेफ्ट ओवर टर्म्स? दैट इज -11yx एंड 2xy. दे आर द लाइक टर्म्स बट देयर ऑर्डर ऑफ वेरिएबल हैज बीन चेंज. सो विल जस्ट राइट इट ओवर हियर. दैट इज -11yx एंड 2xy. ओके नाउ नो टर्म इज रिमेनिंग. सो लेट्स काउंट द नंबर ऑफ टर्म्स. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. मीन्स वी हैव जस्ट डू द राइट ग्रुपिंग. नो टर्म इज लेफ्ट. ओके चिल्ड्रन सो दिस इज द आंसर ऑफ दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन.